गुलबर्गा शहर के खादरी चौक पर चिक प्रोटीन ऑर्गेनिक पोल्ट्री फार्म ओपन हुआ है, जहां आपको ऑर्गेनिक देसी मुर्गी के अंडे अवेलेबल मिलेंगे। चिक प्रोटीन पोल्ट्री फार्म के प्रोपराइटर नितिन रंगदाल ने बताया, महाराष्ट्र में इनके कुल 150 से ज्यादा पोल्ट्री फार्म मौजूद हैं और कर्नाटका में ये कुल अब तक 35 पोल्ट्री फार्म ओपन किए हैं, जहाँ से देसी ऑर्गेनिक अंडे सेल किए जा रहे हैं। गुलबर्गा शहर के खादरी चौक पर पहला ऑर्गेनिक देसी अंडों का पोल्ट्री फार्म ओपन किया गया है। कई छोटी बड़ी बीमारियों में इलाज के लिए देसी मुर्गी के अंडों का इस्तेमाल किया जाता है। गुलबर्गा खादरी चौक पर नितिन रंगदाल ने चिक प्रोटीन ऑर्गेनिक पोल्ट्री फार्म ओपन किया है, जहां आप विजिट कर देसी अंडे खरीद सकते हैं। इस इनॉग्रेशन के मौके पर गुलबर्गा शहर के कई सियासी गैर सियासी लीडर्स ने शिरकत की और नितिन रंगदाल को गुलबर्गा शहर में अपना ब्रांच ओपन करने पर मुबारकबाद देते हुए आवाम से यहां विजिट कर देसी अंडों का इस्तेमाल करने की गुजारिश की गई है। नितिन रंगदाल ने इस पोल्ट्री फार्म की डिटेल बताते हुए कहा, अगर कोई बेरोजगार है और इनसे जुड़कर बिजनेस करना चाहता है तो उनके लिए भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। ज्यादा जानकारी के लिए आप खादरी चौक पर मौजूद चिक प्रोटीन पोल्ट्री फार्म को विजिट कर सकते हैं या फिर आप स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर डिटेल हासिल करें। ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ರಂಗದಾಳ್ ಅನ್ನೋರು ಎರಡು ಮೂರು ಸತಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬಂದು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇದ್ದವನು ಪಾಪ ಎರಡು ಮೂರು ಸತಿ ಬಂದು ಹೇಳಿದರು ಬರ್ಲಕ್ಕಾಗಿದ್ದಿಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಬ್ರದರ್ ಬಂದು ಹೋಗಿರು ಒಂದು ಸರ್ತಿ, ಮೊನ್ನೆ ಬಂದು ಕೂಡ ಡೇಟ್ ತೊಗೊಂಡಿದ್ರು, ಇವತ್ತು ಖಂಡಿತ ಬರ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ, ಇವತ್ತು ಬಂದಿದ್ದೀನಿ. ಇಷ್ಟು ಅವರು ಹ್ಯಾಂಡಿಕ್ಯಾಪ್ಟ್ ಆಗಿದ್ದು ಕೂಡ ಇಷ್ಟು ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರಂದ್ರೆ ನಮಗೆ ನೋಡಿ ಒಂದು ಕಲಿಬೇಕಾಗ್ತ ಅವ್ರು ಮಾಡೋದು, ಅದಕ್ಕೆ ಯಾವತ್ತೂ ಕೂಡ ಅವ್ರ ಜೊತೆಯಾಗಿ ಇರ್ತಿದ್ದೀವಿ. ಅವ್ರಿಗೇನು ಕೇಳಿದ್ರು ನನ್ನಿಂದ ಏನು ಮಾಡ್ಕೊಡೋಕೆ ಸಾಧ್ಯತೆ ನಾನು ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಕೆ ತಯಾರಾಗಿದ್ದೀನಿ. ಯಾವಾಗ ಕೇಳಿನೂ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ಐಡಿಯಾ ಇಲ್ಲ. ಇನ್ನೊಂದ್ಸಲ ಡಿಟೇಲ್ ತೊಗೊಂಡು ಅಂಥದ್ದು ಏನಾರು ಇದ್ದರೂ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗನೆ ಅವ್ರು ಸೆಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಕೆ ರೆಡಿ ಇದ್ದಾರೆ. ತಮ್ಮ ಮುಖ ಆಜ್ ಖಾದ್ರಿ ಚೌಕ್ ಪರ್ ಚಿಕ್ ಪ್ರೋಟೀನ್ ಆರ್ಗೆನಿಕ್ ಪೋಲ್ಟ್ರಿ ಫಾರ್ಮ್ ಕಾ ಇನಾಗ್ರೇಷನ್ ಪರ್ ಮೈ ನಿತಿನ್ ರಂಗದಾಳ್ ಸಾಹಬ್ ಕೋ ಅವ್ರ ಉನ್ಕಿ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಕೋ ಕಂಗ್ರಾಜುಲೇಟ್ ಕಹತಾ ಹೂ ಔರ್ ಶಹರ್ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಕೆ ಲಿಯೆ ಬಡಿ ಹೀ ಖುಷಖಬರಿ ಕಿ ಬಾತ್ ಹೈ ಕಿ ಪಹಲಿ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಮೇ ಯೇ ಪೋಲ್ಟ್ರಿ ಆರ್ಗನಿಕ್ ಪೋಲ್ಟ್ರಿ ಫಾರ್ಮ್ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಜಹಾಂ ಪರ್ ಎಗ್ಸ್ ಮಿಲ್ತೆ ಹೈ ಜೊ ದೇಸಿ ಅಂಡೆ ಜಿಸ್ಕೆ ಲಿಯೆ ಲೋಗ್ ಬಡಿ ದೂರ್ ದೂರ್ ಜಾಕರ್ ಬಹುತ್ ಜ್ಯಾದಾ ಪೈಸೆ ದೇಕರ್ ಲೇತೆ ಹೈ ಔರ್ ಆಫ್ಟರ್ ಕೊರೋನಾ ದೇಸಿ ಅಂಡೋ ಕಾ ಔರ್ ಜ್ಯಾದಾ ಡಿಮ್ಯಾಂಡ್ ಹೋ ಗಯಾ ಹೈ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಕಮ್ ಕ್ಯಾಲರಿ ಮೋರ್ ಪ್ರೋಟೀನ್ ಕಂಪ್ಯಾರಿಟಿವ್ಲಿ ಬಾಯ್ಲ್ಡ್ ಎಗ್ಸ್ ಕೆ ದೇಸಿ ಎಗ್ ಕೆ ಮೋರ್ ಪ್ರೋಟೀನ್ ಹೋತೆ ಹೇ ಔರ್ ಮೈ ನಿತಿನ್ ಸಾಹಬ್ ಕೋ ಇಸ್ ಬಾತ್ ಕೆ ಲಿಯೆ ಭಿ ಕಂಗ್ರಾಜುಲೇಟ್ ಕಹತಾ ಹೂ ಕೆ ವೋ ಖುದ್ ಎಗ್ ಫಿಸಿಕಲಿ ಚಾಲೆಂಜ್ ಹೈ ಹ್ಯಾಂಡಿಕ್ಯಾಪ್ಡ್ ಹೈ ಬಟ್ ಉಸ್ಕೆ ಬಾವಜೂದ್ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ಮೇ 152 ಪೋಲ್ಟ್ರಿ ಫಾರ್ಮ್ಸ್ ವೋ ಖುದ್ ಕರ್ ರಹೇ ಹೇ ಜಿಸ್ಕೆ ಜೊ ಎಗ್ಸ್ ಹೋತೆ ಹೇ ಅಂಡೆ ಜೊ ಹೋತೆ ಹೇ ಉಸೆ ಲೇಕರ್ ಆಕರ್ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಮೇ ಉಸೆ ಸೇಲ್ ಕರ್ ರಹೇ ಹೇ ತೊ ಯೇ ಬಹುತ್ ಖುಷಿ ಕಿ ಬಾತ್ ಹೈ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಕೆ ಲೋಗೋ ಕೆ ಲಿಯೆ ಜೊ ದೇಸಿ ಮುರ್ಗೆ ಜವಾರಿ ಅಂಡೋ ಕೆ ಲಿಯೆ ದೂರ ದರಾಜ್ ಜಾಕರ್ ಉಸೆ ಸರ್ಚ್ ಕರ್ತೆ ಥೆ ಅಬ್ ಈಜಿಲಿ ವೋ ದೇಸಿ ಅಂಡೆ ಖಾದ್ರಿ ಚೌಕ್ ಪರ್ ಹಮಾರೆ ನಿತಿನ್ ಭಾಯಿ ಕಿ ಶಾಪ್ ಮೇ ಅವೈಲೇಬಲ್ ಹೇ ಉಸ್ಕೆ ಲಿಯೆ ಮೈ ಉನ್ಹೇ ಕಂಗ್ರಾಜುಲೇಟ್ ಕಹತಾ ಹೂ ಔರ್ ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ ಕೆ ಲೋಗೋ ಸೆ ಯಹಿ ಖಾಯಿಶ್ ಕರ್ತಾ ಹೂ ಕಿ ಆಪ್ ಜವಾರಿ ಅಂಡೋ ಕೆ ಲಿಯೆ ದೇಸಿ ಅಂಡೋ ಕೆ ಲಿಯೆ ಜರೂರ್ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಇಸ್ ಶಾಪ್ ಮೇ ಆಕರ್ ಆಪ್ ಲೇ ಸಕ್ತೆ ಹೇ ರೀಜನೇಬಲ್ ಪ್ರೈಸಸ್ ಮೇ ಲೀಜಿಯೆ ಕಂಪಾರಿಟಿವ್ಲಿ ದೂಸರೆ ಜೊ ಲೋಗ್ ದೇ ರಹೇ ಹೇ ಉಸ್ಸೆ ರೀಜನೇಬಲ್ ದೀಜಿಯೆ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಆಪ್ಕೆ ಪಾಸ್ 152 ಮೋರ್ ದೆನ್ 152 ಪೋಲ್ಟ್ರಿ ಫಾರ್ಮ್ಸ್ ಆಪ್ ದೇ ರಹೇ ಹೇ ತೊ 100% ರೀಜನೇಬಲ್ ಪ್ರೈಸಸ್ ಮೇ ದೇಸಿ ಅಂಡೆ ಯಹಾಂ ಪರ್ ಮಿಲೆಂಗೆ ಔರ್ ಸಾಥೆ ಸಾಥ್ ಯೇ ಏಕ್ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅಪಾರ್ಚುನಿಟಿ ಭಿ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಕರ್ ರಹೇ ಹೇ ವೋ ಅಪಾರ್ಚುನಿಟಿ ಯೇ ಹೇ ಕಿ ಛೋಟೆ ಜೊ ಮೈಕ್ರೋ ಲೆವೆಲ್ ಪರ್ ಫಾರ್ಮರ್ಸ್ ಜೊ ಹೋತೆ ಹೇ ಕಿಸಾನ್ ಜೊ ಹೋತೆ ಹೇ ಜೊ ಛೋಟೆ ಪೋಲ್ಟ್ರಿ ಫಾರ್ಮ್ಸ್ ಜೊ ಬನಾತೆ ಹೇ ವೋ ಅಗರ್
छोटे बर्ड्स को लेकर आकर वो पालेंगे, तो उसके उसके लिए ये आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करेंगे कि उनका वैक्सीनेशन कब होना चाहिए, उनकी फीडिंग कब होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से कौन से क्लाइमेट में रहना चाहिए, वेदर कैसा होना चाहिए, आपको शेड कैसा होना चाहिए, ये तमाम चीज़ों का प्रॉपरली गाइड करेंगे। एट लास्ट अगर वो फार्मर अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो फाइनेंशियली भी ये थोड़ी बहुत हेल्प करेंगे। तो लिहाजा मैं इसके लिए भी एक बिज़नेस अपॉर्चुनिटी क्रिएट करने के लिए भी मैं नितिन साहब को मुबारकबाद देता हूँ और उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ, और गुलबर्गा के लोगों से यही अपील करता हूँ कि आप देसी अंडों के लिए ज़रूर यहाँ पर आइए, यहाँ पर अंडे सेल किए जा रहे हैं और एक अपॉर्चुनिटी, बिज़नेस अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट की गई है। तो मैं मुझे यहाँ पर नितिन साहब ने बुलाया, मैं इसके लिए उनका, उनके पूरे फैमिली का और उनके पूरे दोस्तों का थैंकफुल हूँ। आज बहुत खुशी की बात क्या है, वो तो हेल्थ इश्यूज जिसको भी होता है, प्योर देसी मुर्गी के अंडे खाने से हेल्थ के लिए बहुत कुछ रोग जो कंट्रोल में आ जाते हैं, जैसे सब जो हाथ जलना, पैर जलना, सर के ऊपर बाल सफ़ेद बनना, बाल झड़ना, ऐसे एक नहीं बहुत कुछ रोग है, वो रोग अब कॉमन 30 एज के बाद स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन प्योर देसी अंडे खाने से बहुत कुछ रोग कम होने जैसे है, जैसे कि अपने लकवा मारने के बाद जो कोई बीमार लोग देसी अंडे का खाए तो उसके लिए हेल्थ के लिए बहुत बेस्ट है। जिस कोई मरीज को हड्डी में क्रैक आ गया तो बहुत डॉक्टर रेफर करते हैं कि देसी मुर्गी के अंडे खाना चाहिए। अब जिस किसी को भी अगर देसी अंडे चाहिए तो चिक प्रोटीन में आप आके अंडे लेके जा सकते हो। चिक प्रोटीन का एड्रेस है खादरी चौक के पास है, तो मैं आपको लोकेशन डाल देता हूँ और मेरा मोबाइल नंबर दे देता हूँ। साल के 12 महीने हर रोज हर दिन अंडे मिलेंगे आपको, देसी मुर्गी के अंडे एकदम किफ़ायत दर पे और प्योर देसी, उसके लिए फुल खातरी वाले अंडे कभी भी मिलेंगे आपको। जब किसी को भी होना रहे तो संपर्क कीजिए। ये मेरे अंडे महाराष्ट्र में टोटल 151 पोल्ट्री फार्म है मेरे, हाँ वहाँ से मेरे सप्लाई आ जाता है। और जिस कोई यंग बंदा है जो रोजगार के लिए बहुत बेचैन हो रहे हैं तो मुझे आके कांटेक्ट कीजिए, आपको एकदम कम इन्वेस्टमेंट में बिजनेस कैसा करना वो भी आपको सिखा देता हूँ। मेरे टोटल महाराष्ट्र में 151 पोल्ट्री फार्म है, लेकिन कर्नाटक में भी अब फिलहाल आप 35 पोल्ट्री फार्म आप स्टार्ट हो गए कर्नाटक में। रोजगार के लिए भी अच्छा है और वो तो हेल्थ के लिए भी अच्छा है। जिसको यंग बच्चों को अगर रोजगार चाहिए तो भी मुझे कॉन्टेक्ट कीजिए, अगर खाने के लिए अंडे रहे तो भी आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। आज खुशी की बात है, गुलबर्गा में पहली बार मैं सुन रहा हूँ चिक प्रोटीन का एक नया शॉप हो गया हमारा खादी चौक में। हमारा भाई नितिन रंगदाल बहुत दिन से ट्राई कर रहे हैं, उन्होंने गुलबर्गा में एक नया लॉन्च करना है यग के लिए। गुलबर्गा में जो भी है पोल्ट्री का यग आता था, मैं भी देखा हूँ, बहुत सेल है, लेकिन ये नितिन रंगदाल ने गुलबर्गा में एक नया शॉप खोल के खुद की पोल्ट्री फार्म है उनका, और महाराष्ट्र में 150 का पोल्ट्री फार्म मतलब खुद की ये लॉन्च करे सो है, अब गुलबर्गा में लॉन्च करे सो है। इसका मतलब क्या है बोले तो लोगों को हेल्थ के लिए बहुत अच्छा यज्ञ है, हेल्थ का बहुत अच्छा है। मैं भी ले चुका हूँ उनके पास, उसके लिए बच्चों को प्रोटीन मिलता है उसमें और बच्चों का सेहत अच्छा रहता है और हेल्दी रहने के लिए जो इन काम करें इनको बहुत बधाई देता हूँ। बहुत गुलबर्गा में आगे अच्छा तरीके से लोग भी इसका फ़ायदा लेना चाहिए। ये तो खादी चौक में इनका शॉप है, इनका नंबर भी यहाँ पे है, तो लोग इनका फ़ायदा उठाना चाहिए, हेल्दी रहना चाहिए। इसका चिक 14 का जो शॉप हो गया उनको मैं मेरे कॉर्पोरेशन की तरफ से, गुलबर्गा के नगर की तरफ से बहुत बधाई देता हूँ। इनका आगे अच्छा होना, इसका गुलबर्गा लोगों को फ़ायदा होना, इनको भी अच्छा बिजनेस होना बोल के मैं एक उनको रिक्वेस्ट करता हूँ। और हमारे नितिन रंगदाल साहब जो आज यहाँ पर चिक प्रोटीन के नाम से एक एग होलसेलर यहाँ का इफ्तिताह, यहाँ की ओपनिंग अमल में लाई गई, और जनाब कायदे मोहतरम एडवोकेट बहाजवा साहब और दीगर मेहमान खसूसी बिलखसूस संजय बाबा खादरी साहब और आए हुए तमाम मेहमानों का मैं नितिन रंगदाल साहब की जानिब से इनका खैर मकदम करता हूँ, इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और ख़ास बात ये भी है, ये खादरी चौक पर ये होलसेलर का जो चिक प्रोटीन यहाँ पर शुरुआत की गई है हमारे नितिन साहब के हाथों, ये सिर्फ यहाँ पर नहीं, इनका
पूरे इंटायर महाराष्ट्र में 150 प्लस इनका ये होलसेलर के बहुत सारे चीज़ें वहाँ पर उनके वहाँ पर है। उसी के साथ साथ कर्नाटक में ये पहली बार खादरी चौक पर यहाँ पर ये शुरुआत किए हैं। मैं आपके व्यूवर्स को ये बताना चाहता हूँ कि नितिन रंगदाल साहब से आप यहाँ पर कांटेक्ट कीजिए। इनका कांटेक्ट नंबर अभी आपको स्क्रीन पर हमारे मीडिया दोस्तों की जानी से शो किया जाएगा। जो भी लोग कारोबार करना चाहते हैं, जो भी लोग इनकम सोर्सेस जिनके पास नहीं है वो अगर यहाँ पर कारोबार के लिए आते हैं तो नितिन साहब से आप डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कीजिए, इनके तरफ से आपको बिजनेस मिलेगा। ये बिजनेस को आप भी कर सकते हैं इनके अंडर में रहकर, तो इनको भी प्रॉफिट होगा, आपको भी प्रॉफिट होगा। गुलबर्गा शहर के लिए, बिलखसूस हमारे महल्ले के लिए, हमारे इंटर वार्ड नंबर 9, वार्ड नंबर 10, वार्ड नंबर 8 के जो नौजवान आज बेरोजगार हैं उनके लिए बहुत ही खुशखबरी का ये एक मौका है। ये मौका फराहम हमारे नितिन साहब की जानिब से किया जा रहा है। हम हमारे दिल की अमीर गहराई से इनका धन्यवाद करते हैं, इनका शुक्रिया अदा करते हैं। एक अच्छा प्रोजेक्ट ये यहाँ पर लाए हैं। मेरी आप तमाम से यही गुजारिश है कि आप अपना वक्त इधर उधर बेकार में गंवाने के बजाय आप ऐसे कारोबार में अपना ध्यान लगाइए, अपने ऐसे कारोबार में इन्वेस्ट कीजिए जहां से आपको एक दो चार पैसे कमाने के लिए सहूलत हो सके। नितिन साहब से आप डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कीजिए, स्क्रीन पर इनका डिटेल्स और इनका एड्रेस यहाँ पर मौजूद है। मैं फिर एक बार हम तमाम की जानिब से नितिन साहब और एंटायर इनकी फैमिली का दिल से अभी गहरा से धन्यवाद करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ।